हेलो गैस, आज मैं एक नया वीडियो लेके आ गया हूँ आप लोगों के पास। ठीक है, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक कस्मिक बाइट का CVGK27 मैकेनिकल कीबोर्ड को। ठीक है, ये 8 GB वाला कीबोर्ड है। तो अभी अभी अमेज़न वाला डिलीवरी देके गया है। ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है इसका कुछ फीचर्स। ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, देख सकते हो आप लोग। इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे, दिखाएंगे इसको ये कैसा है, इसका परफॉर्मेंस कैसा है वो भी दिखा देंगे। ठीक है, चलो इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। देख सकते हो गाइस, इसका पैकेजिंग ज़्यादा अच्छा नहीं लगा मुझे। ठीक है, ये कुछ बुक है जो कि आप देख सकते हो, नहीं भी देख सकते हो। ठीक है, उसको साइड पे रखते हैं। ये देखो गाइस, ये हमारा कीबोर्ड देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। देख सकते हो ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, इसका साउंड ही लाजवाब साउंड है, देख सकते हो। देख सकते हो मैकेनिकल कीबोर्ड है। पीछे का तरफ प्लास्टिक बिल्ड है, पूरा प्लास्टिक बिल्ड ही है। ठीक है, मेटल का यूज़ नहीं किया गया है। देख सकते हो उसका पीछे का तरफ, इसका लाइटिंग वगैरह भी आप लोगों को दिखाएंगे, इसमें कितना मोड लाइटिंग है वो भी